स्विट्जरलैंड से जुड़े हुए कुछ अजीबोगरीब फैक्ट्स जो आप लोगों को जानना ही चाहिए। स्विट्जरलैंड में रात के 10 बजे के बाद आप अपने टॉयलेट में फ्लश नहीं कर सकते, फिर चाहे वह आपका ही घर क्यों ना। अगर आपने फ्लश किया तो आपको जेल जाना पड़ेगा यारो। यह इसलिए है कि स्विट्जरलैंड में रात के 10 बजे के बाद आप साउंड पॉल्यूशन नहीं फैला सकते। हमारे देश में तो रात के 12-12 बजे तक डीजे बंद। दूसरा पॉइंट, स्विट्जरलैंड में लोग पुलिस कार को रेंट पे लेते हैं, शायद घूमने के लिए लेते होंगे, बट ऐसा नहीं है। वह कार अपने घर के सामने रखने के लिए ही लेते हैं। इससे उनको यह फायदा मिलता है, चोर वह घर से दूर रहे। जहाँ पर भी पुलिस कार देख ले वह समझ जाएगा कि यह शायद पुलिस का घर है। अगर हमारे इंडिया में पुलिस कार को रेंट पे देने लगे, पहले तो चोर ही वह रेंट पे लेगा।